हेलो गाइस, जय जगन्नाथ। आज हम पाखु आसला आईफोन 15 जहाँकि इश्यू था बैकग्लास भांगी था। देखो तो केमती काम हो कस्टमर फोन को केमती मु रिपेयरिंग कर देखु तार छोट छोट डस्ट सब किसी पूरा क्लीन करी काम कर फिटिंग करके आपको एकाथर देखा केमती सब हो। एबे फिटिंग कंप्लीट। एबे मो चार्जर लगेली टेस्टिंग पाई सब किसी ठीक वर्किंग करछु कि नहीं। एबे मु मीटर भी टिके देखि देबी। एबे होची एबे मु फिटिंग करी कस्टमर दोची। चलो चलंतु कस्टमर रिव्यू कोन अछि। जेहेतु टिके बैंड थिला सेते मु रबर देली फिटिंग हेला। एबे कस्टमर खुशी। एबे तम फोन देली। आज के पई एती रहिली।